two or three possibilities are. One is we just say we form a committee and let the committee decide and ask people to express interest to be part of it. Secondly, we form the committee now. Third option is throw the ball into Gautam Das court that it becomes part of his agenda. Because these two are very different than the vision document, like for a movement or vision document for a structured forum, registered forum, that will be very different. So two things have come out actually in this discussion. That also we need to discuss. The question of a deeper or wider, standard elementary get into secondary presentation. बहुत सवाल हैं, कुछ resolution नहीं आया है. पर इसलिए करना क्या है इन स्ट्रक्चर के बाद इसलिए निर्णय हुआ है कि स्ट्रक्चर के बाद एक तो मूवमेंट की बात कर रहे हैं, एक तो स्ट्रक्चर एक रजिस्टर्ड फोरम की बात कर रहे हैं. जो Therefore, I agree with everyone saying because form follows function. What is it that you want? Do you want a movement? Then we don't register. But then we'll have to sort out how we handle the fund flow. How do we handle fund flow? Because current fund flow may problem aa rahi hai. Can I suggest one thing? So therefore, let's throw the ball. Chai pi lete hain. Aap batai. Mera submission hai, hum chai pi lete hain. I think many points cannot be said yes, no. It can't be said movement, forum, network. It needs discussion. So can we flag these important points there? Take time tomorrow if we have time. After Gautam Das does some level of discussions, take these important points. If we can come to a decision, let's come to a decision and build further from that. So thank you all so much, and really request Gautam Das and the Radhika, Sumitra and Anil next after chai. Thank you so much, and really a very fruitful, energized discussion. Angela, what is missing from last National Council meeting is a white board. चुका दिया है उसको. इधर क्यों है? इधर इधर क्यों है? And you are not there. And I'm truly missing that. लास्ट बात ये जरूरी होगा कि टू डेज कम से कम दो दिन का एक इस पर वर्कशॉप रखी जाए जो ये सब चीजों को डिसाइड करे और ये फिजिकल हो. संजीव जी अभी इतनी सारी बातें फंडिंग को लेकर हो गई फिर आप दोनों बहुत नहीं वो चेन्नई में भी हो सकते हैं मुंबई में भी हो सकते हैं. इट विल स्टिल कॉस्ट मनी. देखिए यहाँ आके आप लोग लखनऊ करे तो मैं ऑर्गेनाइज करने को तैयार हूँ. हाँ ये मैं थोड़ा ट्रांसलेट कर दूं उनका. बेसिकली अब व्हाट संजीव हैज सजेस्टेड इज बेसिकली टू वार्न अस दैट there is a inherent ethos of the forum of being informal, and that by putting in too many new structures and or suggesting too many new changes we might lose that. Then he has described what is happening at the UP level, how it is structured.
basically that they have district level groups, then they have a state chapter, and the state chapter has a core group and a secretariat, and then there is an operational group, your organizing committee, that looks at the implementation issues. Then he's suggesting that the national group, at the national level, it should stay at the same level, that there should be the NC, there should be the core group, there should be a secretariat, and there should be working teams from time to time to work on the different teams. Madam, and the first point is that every state has its unique character. Every state, huh? Every state has its unique character. One cookie cutter solution. Sumitra, Gappal Singh translation. Gappal Singh. Oh my God, that is for the evening over there. मुख्य रूप से हमको लग रहा है कि हम लोग बहुत ही क्राइसिस में आ गए। क्राइसिस मीन्स लग रहा है कि अब क्या होगा। 2013 में भी यह देश बहुत क्राइसिस में आ गया। 2013 में लेकिन क्राइसिस का ऐसा एक मिनट मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, कुछ लोगों ने इस तरह का वातावरण बनाया कि अगर मैं रहता तो आपको गैस जो है 100 रुपया में ही सिलेंडर मिल जाता, वो सिलेंडर लेके बैठने लगे। और उन्होंने एक हिसाब किया कि जो पैसा बाहर ले गया जाया गया वो आएगा और 15-15 लाख आपके खाते में आ जाएगा। और भाई खाते में आना है तो खाता भी खुलवाना जरूरी था। जन धन योजना के अंतर्गत सभी का खाता भी खोल दिया गया। उसके बाद हुआ कि नहीं, उस खाता में कुछ पैसा रहना भी चाहिए। तो जो भी माँ बहन भाई बकरी मुर्गा मुर्गी बेच बाच के पायल ताइल बेच बाच के उसमें पैसा भी डाल दिया गया। You translate because don't ask me at the end. ये जो वीडियो होगा ना, ये जस्टिस लॉयर हो जाएगा। मैं उस तरफ इशारा करना चाह रहा हूँ कि इस तरह की क्राइसिस दिखाई गई, उससे भी नहीं हुआ तो लगा कि भाई बढ़िया से काम करना चाहिए, बहुत मैंने सारा भ्रष्टाचार समाप्त कर देना चाहिए। तो रात में यह भी बोला गया कि कल से जो पैसा आप रखेंगे वो चलेगा वलेगा नहीं, जल्दी जल्दी बदल लीजिए। सारी प्रक्रियाएं चली हो गई और आज हम लोग प्रत्येक व्यक्ति कम से कम यह सौभाग्यशाली है कि प्रत्येक के खाते में 15 लाख रुपया आ गया है। गैस का सिलेंडर भी 100 रुपया में हम लोग खरीद रहे हैं। शायद आप उसको 1000 रुपया के रूप में दे रहे होंगे लेकिन महसूस यही करते होंगे कि हमने 100 रुपया में लिया। मैं यह बात इसलिए कहना चाहता हूँ कि इसमें जितने साथी हम लोग बैठे यह कहीं ना कहीं नैफले के साथ भी, इसमें से मेरा मानना है कि 30-40% साथी नैफले का जब आंदोलन चला था शिक्षा के इशू को लेकर उसमें साथ में थे। जंतर मंतर पर भी धारणा दिया गया, लाठियां खाई गई, रामलीला मैदान में भी भीड़ किया गया। और जैसे जैसे यह कारवा बढ़ते गया, ताकत बढ़ते गई, तब क्योंकि जब ताकत पैदा होती है तो लोग बुद्धि देने वाले भी पैदा होते। तुरंत बुद्धि दिया गया कि नहीं, ये डेमोक्रेसी नहीं है। डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि कलेक्टिव लीडरशिप होना चाहिए। 5 साथियों को चुन लिया गया, एक झारखंड के साथी थे, एक बिहार के साथी थे, उस साथी में शायद ये भी एक हमारे साथ। और 2009 में
उनके बाद हमारे जैसे साथी जो अपना कुछ इतिहास लिखते हैं या कहीं बात रखते हैं तो याद करते हैं तो कहते हैं कि नहीं, नेफ्रे नाम के संगठन के साथ भी मैं जुड़ा हुआ था जिसको मैंने अपने आंखों के सामने बता को देखा। तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि जब मैं इतिहास जब हम पढ़ते हैं तो इतिहास से सीख लेने की भी जरूरत है। कि जब हमें भी याद किया जाएगा, मैंने शुरू में ये बात कहा कि भाई हम लोग को लग रहा है कि क्राइसिस हो गया, क्या अमरीश जी को जाते हुए हम लोग इतने जो साथी थे इतने माने हर एक तरह से टूट गए कि हम कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। साथ बार बार आ रहा है कि कोविड ने हमको बर्बाद कर दिया। अरे कोविड एक रोग था, कोविड ने कहा बर्बाद, वो तो बहाना है, जिसके पास जाइए क्या किया जाए कोविड के कारण ये हो गया। लेकिन कोविड ने कुछ नहीं बिगाड़ा है, ये हमारा जो सिस्टम है वो सही रूप से नहीं काम किया, इसलिए हम कोविड के शिकार हो गए। तो मेरा यही कहना है कि हम लोगों को पुराने संघर्षों से, पुराने जो समाज में हुई घटनाएं हैं उनसे भी हमको सबक लेकर आगे बढ़ने की जरूरत है। नहीं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो सिलेक्टिव कुछ क्वेश्चन रट लिए तो भाई कभी कभी 95% मार्क्स आ जाता है, 5 क्वेश्चन रट के गए, 5 आ गया, 5 लड़ गया, बस लिख दिए। अरे भाई गजब तुम तेज हो। सुपर। वही दोबारा नहीं लड़ा, वो फेल हो गया। अरे ये तो मैंने इतना मार्क्स आ गया था और उसी में ये धुन में रह गया था, पढ़वे नहीं करता। अरे पढ़ते तो पहले भी नहीं था। तो मैं यही बात कहना चाहता हूँ, अगर किसी साथी में अगर वो एबिलिटी हो कि मेरे मैंने जो बात कहा उसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट सब समझ गए होंगे। बहुत ही केपेबल। पर जो खास बात आपने कही कि जो हमारी हिस्ट्री है जो बीत गई उसको जानते हुए वी शुड बी केयरफुल अबाउट व्हाट हैज ऑलरेडी हैपेंड एंड लर्न फ्रॉम दोस एंड नॉट मेक द मिस्टेक्स अगेन। दैट्स अ वेरी सीरियस थिंग व्हिच ही सेड एंड लेट्स बी केयरफुल। आई थिंक इट्स अ टाइम अगेन दैट वी माइट एंड ऑफ गेट इनटू सच सिचुएशन एंड लेट्स बी वेरी केयरफुल अबाउट दैट, क्रिएट अ प्रॉब्लम। यस। सो बट सम ऑफ द पॉइंट्स दैट आई वांटेड टू शेयर वाज I felt that the state forums and national forums together along with regional forums is not a bad idea. We should test it out. Why do I feel so? Because I have attended some of the national webinars in the last 6 months. They were fantastic webinars, very good speakers, but I could not see many attendees. I was feeling very bad. 40, 35, the ones were in this room, not even all the state people were there. What happened? Are we not able to connect with the state people? So I realized that we need to strengthen our state forums a lot. That's the next phase of which we should all focus. Our strategies, our work should develop in a way where the state forums are strengthened. But again, for example, the tea gardens. You have a lot of issues in the Northeast, in West Bengal. Can we talk about tea gardens, education of children, the girls, girls education? So such things don't come up in the national forum so much, in the webinars, the discussion, the workshops. So why is it so? So probably a regional platform would help us bring up the regional issues. So that's advantage that we get from a regional collective. Definitely state forum, state chapters are there, but a regional collective will strengthen the national forum, but also bring out regional perspectives, which is very important for every region, south, north, east, west. So if that is developed, it also has one more advantage, that is strengthening the collective leadership at the national level. State chapters, then regional leaders, so you don't have a long vacuum, or you know, it's more structured steps. So maybe we should test it out, may not work, but no harm in testing out such a intermediary kind of structure. Second is
a term is a welcome decision, three-year term, maybe two terms continuous, but we should have some term. It brings a healthy kind of a change, healthy change. And transparency of finances and proposals. Like when I was very young and joined ActionAid, and my role was, you go to a field visit, 3 days, you have three roles. You look at, you put the partner, you put the meet, community, look at your work, come back, look at the accounts, look at the minutes of the company. So, and before you leave, you check the finances, what has come to the partner, and do a check. That was the structure. It was long back. We don't follow it anymore. So similarly, in any meeting, a network meeting, everything is over. Normally, we should share. Ki dekho bhaiya paisa itna hai, acha itna gap hai. Koi contribute karna chahe to kar lijiye. ऐसा होता है जितना नेटवर्क हम बात करते हैं तो शो ऑफ अकाउंट्स इज अ वेरी वैलिड थिंग स्पेशली व्हेन सो मेनी सोर्सेज ऑफ फंड फाइनेंसेस आर देयर इट्स अ कलेक्टिव इट्स अ नॉर्मल थिंग टू डू आफ्टर अ मीटिंग टू शो दिस इज व्हाट हैज हैपेंड एंड देयर इज ऑलवेज अ गैप मुझे पता है कि नेटवर्क में जो गैप होता है बेचारे जो लीडर होते हैं वो कहाँ कहाँ से फिर उसको जुगाड़ लगा के फिर भरते हैं सो इफ यू शो द फाइनेंसेस एंड द बजट इट एक्चुअली हेल्प्स पीपल ओन इट अप रियलाइज So, I think in future all meetings हो तो जरूर इसको करें और दूसरा है एनसी मेंबर्स का रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक पावर वो एक ऐसा मुझे लगता है नहीं तो वॉट इज देयर रोल दे आर पावरफुल इन डिसाइडिंग व्हाट द फोरम शुड डू व्हाट द प्रोजेक्ट्स फाइनेंस एवरीथिंग सो वी शुड हैव अ वेरी क्लियर रोल डिफाइंड Also have a clarity that आप लगातार नहीं आ रहे हैं आना चाहिए किसी और को भेज रहे एक structure होना चाहिए तो उसका थोड़ा सा मुझे लगता है strengthen करना चाहिए आगे NC members बहुत powerful होते हैं होने चाहिए ऐसे network में decide करना चाहिए क्या हम ये करें नहीं करें कौन सा donor का पैसा ले नहीं ले many things can come up so that structure of NC members होने चाहिए वो जो उनका power है वो use करना चाहिए to manage the forum So we need not, once again talk about this same structure. For example, CACL is the longest surviving democratic network in the country right now. It is not like, Papa to Beta beyond PBA. It is a unique network. And when Ambarish, when RT Farm was established, Prabir was the national convener. In between, I was the national convener. And past 3 years, there is another person. So nothing will happen even if somebody dies or anything. So that's why we are talking about trust and democratic. And also the whole regional representation secretary. Yeah. And also the secretariat moved from Maharashtra to Karnataka, Karnataka to Orissa, Orissa to West Bengal, then to Pondicherry, and now it has gone to Karnataka. we also had a national advocacy unit in Delhi, so that, for this meeting, the parliamentarian and all those things. And also in the past 5 years, when I was the national convener, I was present here for the entire duration of all the budget session, the monsoon session, whatever session, I was here. That was the time it was required. I did not, relocate myself to Delhi, but I functioned from there. So that can be followed. CACL is what model? There will be other model also. And CACL model, the visibility of the CACL, the nature of work is RT forum doing this, is a wide difference. That to be also realized. But he is only suggesting it as a be the political OMA also. Suggested model. Many members, I am not saying. Dada,
मैं इस पर बात कर रहा हूँ, मेरे अमरीश भाई से इस मुद्दे को लेकर एक बार चर्चा हुई थी और वो पूरा एक प्रकरण है जिस पर चर्चा हुई थी, शायद 4-5 साल पहले की बात है वो, तो इस पर हम बाद में सबसे एंड में, या हो सकता है बाद में भी रख सकते हैं, बाकी करें कि CSD के साथ हमारी जो रिलेशनशिप है क्यों नहीं ब्रेक होना चाहिए और क्यों रहना चाहिए, कैसे करना चाहिए और जगह का क्या महत्व होता है। वो अगर अलग से बाहर भी हो पर वो जरूरी है। हाँ, मेरे अमरीश भाई के साथ खुद की बात है, मैंने माइक रास्ते में छीन लिया है। मेरे मिनट टेकर के साथ साथ मेरे 2-3 बिंदु हैं। एक तो फाइनेंसिंग का जो मसला है, ट्रांसपेरेंसी की चर्चा हुई है और ट्रांसपेरेंसी होने चाहिए कायदे से, there's no denying that. The reality is FCRA has changed. जो आप सेव द चिल्ड्रन एटसेट्रा कुड फंड दे कांट फंड, वी वुड लव टू फंड, भाई हमारे पास तो हमारे खुद के अकाउंट फ्रोजन है, तो आई प्रोबेबली द बेस्ट पर्सन टू सेव। सो देयरफॉर द एलिफेंट इन द रूम इज व्हाट वी वर टॉकिंग विद सुमित्रा ओवर द चाय ब्रेक, इज हम स्ट्रक्चर की बहुत चर्चा कर रहे हैं पर ये पहचानना जरूरी है कि पैसा है नहीं। अब सही है कि गलत है, एक प्रोजेक्ट है जो बिहार और यूपी में कुछ जमीन पे काम करने के लिए प्रोजेक्ट लिया है सेक्रेटेरिएट ने, वही चल रहा है, उससे सब कुछ चल रहा है, सेक्रेटेरिएट की पगार उठ रही है किसी तरह से, तो दैट्स अबाउट इट। एंड वो 6 महीने के लिए, वो भी 6 महीने के लिए है, 6 महीने बाद किसी का कोई एक पाई नहीं है RDA फोरम के पास। आप बोल रहे हो 6 महीने में एक नेशनल काउंसिल होना है, नेक्स्ट नेशनल काउंसिल का पैसा नहीं है। आई मीन miraculously मनी अपीयर्स एवरी टाइम। 2 लाख का पैसा था नेशनल काउंसिल का, we needed 6 lakhs for it, 4 लाख का सही से जुगाड़ हो गया है, पर there needs to be some kind of solution to this problem which is not because that's the elephant in the room. Also, it's fair to talk about the CSD relationship, Anjita. अगर हम transparency की बात कर रहे हैं तो पता तो चेहरा there are huge issues with CSD recruiting agency. Sensing vulnerability of the forum at this point in time. We also जब forum बन रहा था, one of the basic principles that who were then edged out to some extent described as wonders. Our agreement was this will never be a single donor funded entity on the principle of we've seen Afre go down. We are now a single entity funded project for 6 months. We do need some discussion on finances, which is more than, yes, there is a question of transparency. You need to know this is also an issue of transparency. So therefore, that's one part. Second part of it is, why is there no funding? There are two elephants in this room. One is the fact that there is FCRA, which has wrecked the entire sector. And has therefore also affected the forum. And the second part of it is a lot of funding that comes is for results, which basically means आपको advocacy का कुछ ना कुछ, सिर्फ meeting करवाना पर्याप्त नहीं है, आपने कुछ government order निकलवाया है या आपने जमीन पे कुछ बदला है, which is where the Malala Fund money comes from. To what extent, the questions that we had of the SWOT analysis of the forum, we are good at mobilization, but we are pretty bad on last mile delivery and we are pretty bad on policy advocacy. Right now the crisis is FCRA, but let's also accept bimari pehle se thi. UNICEF had pulled out before that. Resource space has also been shrinking before that. Therefore, when you talk about structure and processes, ये भी गौर करना जरूरी है, पैसा
के बिना आप जो बड़ा बड़ा सपना देख रहे हैं और जस्टिफाइबल सपना देख रहे हैं दैट वी वांट दिस इलेबोरेट ना फ्रेम सीएससीएल मॉडल ऑफ एडवोकेसी थिंग एट इन दिल्ली दे वी डोंट हैव मनी फॉर एनीवन फॉर बियॉन्ड सिक्स मंथ्स वो भी बड़े मुश्किल से रिपर्पसिंग की है और छः महीने तक पैसे छः महीने के बाद पैसे नहीं है. आरती फोरम अपने आप में रजिस्टर्ड संस्था नहीं है जो कि अपने लिए पैसे अगले छः महीने में रेज कर ले और सीएसडी पैसा रेज करने की कोई पोजीशन में नहीं है आरती फोरम के लिए. तो सीएसडी ने तो कभी पैसा रेज ही नहीं किया. यू नो दैट वी नो दैट उनसे हम क्या उम्मीद करेंगे कि वो रेज करेंगे. We need to then decide in the next 6 months that we are ready for this. So therefore, if the eventuality arises, we need this is the platform to talk about. Yeah. Like, yes. So that is the background for tomorrow. There is a background for tomorrow. Therefore, convener position, convener ka structure is tarah rotate karega. नहीं मैं बहुत ज्यादा उस पे उसके लिए कल सेशन है डिस्कशन ऑन एंटीमैटर फोरम सिस्टम एंड दिस. हां हां तो ठीक है कल है ना. नहीं ठीक है मुझे लगता है कि समय इतना ज्यादा हो रहा है और कुछ नए इश्यूज आए हैं मैं जस्ट उसको फ्लैग कर रहा हूं. अभी की बात अभी इस सेशन की बात तो अभी वो जो आपके ऊपर सबसे बड़ा डाला गया था एंजेला ने उसे उस पे बात करेंगे. मैं बस इतना कह रहा हूँ कि अभी जो कुछ संजीव जी ने मुजाहिद जी ने या राजीव जी ने या बाकी अन्य साथियों ने मैं तीन साथियों का नाम खास करके इसलिए ले रहा हूँ कि स्ट्रक्चर को लेकर के जो सुबह से बात हो रही है और उस स्ट्रक्चर पे कुछ प्रैक्टिकल सजेशंस कुछ जो खास तरीके से जो बात हुई उसके बाद फिर से घूम करके हम वहीं पे पहुंच गए कि हमें जब रिविजिट करना है तो फिर हमें कहाँ पे क्या करना है स्टेट में क्या करना है रीजनल में क्या करना है नेशनल में क्या करना है. उसके साथ साथ बहुत सारे सवाल भी उठे लाइक मूर्ति सेठ कि फिनेंशियल ट्रांसपेरेंसी नहीं है और पिछले 10 साल में नहीं रही. ये अपने आप में ये बताने के लिए पर्याप्त है कि डिस्पाइट ऑल द एफर्ट्स आरटी फोरम कि जो ये 10 साल की जर्नी है वो 10 साल की जर्नी ट्रांसपेरेंट नहीं है. अगर फाइनेंस में ट्रांसपेरेंट नहीं है तो 10 साल में ट्रांसपेरेंट नहीं रही. तो मुझे ये कहना इस पे मुझे लगता है कि सीरियस बातचीत होनी चाहिए और ये कल शायद इस पे और विस्तार से बातचीत होनी चाहिए जब आप स्ट्रक्चर को रिविजिट करेंगे और उसको रिकंस्ट्रक्ट करेंगे. अभी स्ट्रक्चर अभी मुझे लगता है कि ये सेशन और सिर्फ ये फिनेंशियल प्रॉब्लम्स की बात नहीं है. ये एंजेला ने थोड़ा उसका एक बहुत छोटा सा पहलू दिया है. अभी जो 6 मंथ्स का एक्सटेंशन है या जो भी चीज़ें हैं वो अभी पेंडिंग है और दैट विल डिपेंड ऑन मेनी इश्यूज क्या अनस्पेंट मनी है क्या नहीं है और ये क्या प्रोजेक्ट है क्या नहीं प्रोजेक्ट है ये डिस्कस करने के लिए एनसी नहीं बुलाई है. नेशनल काउंसिल इसलिए बुलाई गई है उसका एक छोटा सा हिस्सा हो सकता है कि सेक्रेटेरिएट कैसे रन करता है
ठीक है, नेशनल सेक्रेटरी है, लेकिन नेशनल काउंसिल इसलिए बुलाई गई है इसके साथ साथ वो लार्जर इश्यूज पे, एजुकेशन के पूरे गोल पे, उसमें सार्थक हस्तक्षेप पे, उसके इंटरवेंशन पे चर्चा करे और उसमें किस तरह से एक वॉयस बने कि वो पूरे मुख्तलिफ हिस्सों में, देश के पूरे सारे तमाम स्टेट्स में किस तरह से वो हस्तक्षेप कर सके, जो कि अभी शिक्षा व्यवस्था चाहे आप जितना पैसा ले आएगी, शिक्षा व्यवस्था बदलने नहीं जा रही है। अगर हम उस पर नहीं कर रहे हैं, वो जैसे अंजना बोल रही है कुछ जियो निकलवा दीजिए, कुछ ये निकलवा दीजिए, किसी प्रोजेक्ट का हिस्सा हो सकता है, लेकिन जियो निकलवा देने वर्ष शिक्षा व्यवस्था की जो मल्टी लेयर सिस्टम है, जो कॉमन स्कूल सिस्टम, वो नहीं लागू हो जाए। और कॉमन स्कूल सिस्टम का, जैसा कि अभी सीमा जी ने कहा कि कॉमन स्कूल सिस्टम का सपना, अगर हम एक रोड मैप नहीं देते तो कॉमन स्कूल सिस्टम को हम भूल जाए, ऐसा नहीं है। कॉमन स्कूल सिस्टम को डेलिबरेटली भुलाया जा रहा है और 2008 में उसकी रिपोर्ट सबमिट की गई थी, कॉमन स्कूल सिस्टम का एक ब्रॉड रोड मैप दिया था मुस्कुन दुबे कमीशन कमेटी ने बिहार, लेकिन वो जिन भी वजहों से, और ये हम जानते हैं कि वो क्या वजह है जिसकी वजह से एजुकेशन फॉर ऑल लागू नहीं होता है। हम लोग इस पूरे केवल यहाँ पे बैठ करके पूरे जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, ग्राउंड रियलिटीज की बात कर रहे हैं, बाकी तमाम चीजें बात कर रहे हैं, वो एक इशू है, उसमें हम कैसे हस्तक्षेप करेंगे। और ये कुछ पैसों की वजह से होगा या नहीं होगा, सेक्रेटेरिएट चलेगा या नहीं चलेगा, या सेक्रेटेरिएट फ्लोटिंग रहेगा, मूवेबल रहेगा, ये मॉडल काम करेगा, वो मॉडल काम करेगा, ये आगे देखने वाला इशू। तो मेरा ये कहना है कि इसको थोड़ा संजीदा तरीके से, और संजीदा तरीके से ही नहीं, इसको पूरे व्यवहार को, व्यवहारगत स्थिति को, वस्तुगत स्थिति को एनालाइज करते हुए, और सिर्फ सस्पिशियस संदेह के आधार पे या बाकी और चीजों के आधार पे कि ये कम्युनिकेशन नहीं हुआ, वो कम्युनिकेशन नहीं हुआ, अगर मैं कहूँ कि नेशनल सेक्रेटेरिएट के पास कोई ऑफिशियल कम्युनिकेशन बहुत सारी चीजों के बारे में नहीं आया, और नेशनल सेक्रेटेरिएट की अपनी एक वस्तुगत स्थिति है, ऑब्जेक्टिव सिचुएशन है, तो मुझे लगता है कि बहुत सारी बातों पे बहुत संजीदा तरीके से बातचीत होनी चाहिए, और सिर्फ हम लोग एक एक पहलू को देख करके अगर हम लोग बात करेंगे और स्ट्रक्चर की बात अगर हम लोग उसी में फ्रेम कर लेंगे, तो आप स्ट्रक्चर चाहे जितने बना लीजिए, स्ट्रक्चर अपने आप काम नहीं करता है, रिवॉल्यूशन भी अपने आप नहीं होती है, स्वतः स्फूर्त कुछ नहीं होता है, और पैसा ही पर्याप्त नहीं होता। वो एक प्रोजेक्ट चला सकता है, एक सेक्रेटेरिएट चला सकता है, या बाकी कुछ चीजें कर सकता है, उसके अलावा उससे और कुछ, उससे ज्यादा कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि इस देश में तमाम तरह के मॉडल है, वो बिना पैसे के भी चलते हैं और पैसे से भी चलते हैं। तो बाकी फोरम को कैसे चलना है, फोरम तय करें, काउंसिल तय करें, पैसे से चलना है, प्रोजेक्ट से चलना है, लोगों से चलना है, फंडिंग एजेंसीज के साथ चलना है, ये इस नेशनल काउंसिल की जो मीटिंग हो रही है इसका, इस अगर ट्रांसपेरेंसी का इशू है तो इस नेशनल काउंसिल की मीटिंग का जो खर्च है वो कहाँ पे बुक होगा, कैसे बुक होगा, उसका जो भी उसका अकाउंट्स है या बाकी और चीजें वो कैसे रखा जाएगा, इसको भी हम लोग को तय करना चाहिए, बिल्कुल तय हो जाएगा। लेकिन अगर हम ये कहेंगे कि पिछले दस सालों से ये स्टेटमेंट नहीं रखे गए, तो इसका मतलब ये सवाल नया नहीं है। तो आज हम इस सवाल को जब डिस्कस करने बैठे हैं, तो ये हम पिछले 8वें साल में भी कर सकते थे, 7वें साल में भी कर सकते थे, 6ठे साल में भी कर सकते थे, और उस समय भी हम विजन डॉक्यूमेंट को देख सकते थे, लेकिन तब हम ये बात इसलिए नहीं कह रहे थे, क्योंकि इसलिए नहीं कि सिर्फ अमरीश जी थे, इसलिए कि जो मुद्दा था उसमें कहीं ना कहीं लोग एक जुड़ाव एक अलग किस्म से महसूस कर रहे थे, जर्नी दिख रही और जर्नी उस तरफ बढ़ती हुई दिख रही। तो मुझे लगता है कि बहुत सेक्टेरियल जो या फ्रेगमेंटेड जो अप्रोच है वो रखने से चीजें आगे नहीं बढ़ेंगी। पैसा हम यहाँ भी ले सकते हैं, वहां भी ले सकते हैं, वहां भी ले सकते हैं, ये कह देने भर से पैसा आ नहीं जाएगा, और बहुत सारे मतलब इससे ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज है। मैंने कुछ चीजें मैंने आप लोगों के सामने स्ट्रक्चर के बारे में बिहार के खोलना पड़ेगा ना, उसके लिए है स्थान है, उनके अपनी बात को खोलने दीजिए, कुछ बात अगर रखे और उसको इस तरह से लेने की बात नहीं है, किसी ने अपनी बात उठी उसके बाद वो ठीक सुधरेगा, उसके बाद ही उसको रेस्पॉन्ड करेंगे। उसके आगे साथियों हम लोग फिर स्ट्रक्चर की तरफ लौटते हैं। जैसी कि उम्मीद थी संजीव जी से, उन्होंने उत्तर प्रदेश के बारे में कहा,
एक स्ट्रक्चर बिहार में भी चल रहा है जिसके बारे में मैं साथियों को अवगत कराना चाहता हूं। मैं एज ए मॉडरेटर नहीं, छोटा ना एकदम, एज ए मॉडरेटर नहीं, एज ए पार्टिसिपेंट मैं वह बात कह रहा हूं। विजन डॉक्यूमेंट में स्टेट फोरम किस तरह, उसका स्ट्रक्चर किस तरह होगा, इसके बारे में बहुत क्लियर नहीं कहा गया है। नेशनल फोरम के बारे में कुछ बातें कही गई हैं, लेकिन स्टेट फोरम के बारे में कहा गया है कि या तो वह नेशनल फोरम का अनुगमन करेगा या अपने ढंग से उसको तैयार करेगा अपनी सहूलियत और अपनी जरूरतों के अनुसार। तो बिहार में अम्बरीश जी जब थे उसी समय इसका गठन हुआ था, विधिवत गठन हुआ था जीवी के माध्यम से। तो उसका उसके स्ट्रक्चर का जो है, एक तो जीवी है वह, तो जीवी तो बहुत ओपन चीज होती है। इसके बाद एक स्टेट कमेटी हम लोगों की है, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट कन्वेनर्स की कमेटी है, कि अलग अलग 20 जिलों में हम लोगों के डिस्ट्रिक्ट कन्वेनर्स हैं जो अलग अलग काम करते हैं। इसके बाद कोर कमेटी है, कोर कमेटी में जो सदस्य हैं वो लोग आपस में बातचीत करके तय करते हैं बातों को। इसके बाद कन्वेनर और को कन्वेनर का एक ग्रुप है, और नेशनल के साथ हम जो जुड़ाव करते हैं, नेशनल के साथ जो जुड़ते हैं, कि हम लोगों के कन्वेनर को कन्वेनर का जो ग्रुप है उसमें अम्बरीश जी भी है अम्बरीश जी भी थे और अभी मित्र रंजन जी भी हैं। तो इनके माध्यम से हम नेशनल काउंसिल के साथ जुड़ जाते हैं। नेशनल काउंसिल के साथ हुआ जुड़ाव कन्वेनर को कन्वेनर का होता है, और वहां से बातें स्टेट लेवल स्टेट कमेटी तक और डिस्ट्रिक्ट के कन्वेनर तक वह बातें कन्वे होती है। तो इस फ्रेम में हम लोग चलते हैं। एक बात मैं और कह देना चाहता हूं कि अगर अभियान चलाना है, और मैं जिस रूप में आरटी फोरम को कंसीव करता हूं वह एक अभियान के रूप में कंसीव करता हूं, ना कि एक प्रोग्राम के रूप में कंसीव करता हूं। अगर इसको अभियान के रूप में, वह अभियान का मतलब एजिटेशन क्रिएट करना नहीं, किसान आंदोलन की तरह नहीं है वह अभियान, कुछ भिन्न किस्म का एडवोकेसी के टाइप का यह अभियान है। तो अगर अभियान के रूप में हम इसको कंसीव करते हैं आरटी फोरम को, तो हमको यह नेटवर्क बनाना होगा। इसके बिना हम अभियान नहीं चला सकते हैं। पर्सनली जिस तरह की बात, बहुत मजेदार बात मुजाहिद साहब ने कही, सुनने में बहुत अच्छा लगा, लेकिन हम वहां पर प्रोग्राम कर सकते हैं, वो अभियान नहीं होगा। वो हम कुछ घटनाएं कर ले सकते हैं, हम जाकर के एक चिट्ठी सेक्रेटरी को दे आ सकते हैं, एक बैठक में हम एजुकेशन मिनिस्टर को बुला ले सकते हैं, ये सब बातें होती रहती हैं, चलती रहती हैं, लेकिन वह अभियान का मतलब है कि उसमें सातत्य हो, लगातारता हो उसमें, कि वह लगातार वह चलता रहे, चलती रहे बात उतार चढ़ाव के साथ। वह बिना उस कमिटी के और बिना नेटवर्क के वो पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए मेरा अनुरोध सारे लोगों से, सारे राज्यों से यह होगा कि एक कमिटी, एक नेटवर्क गठित करने का प्रयास करें और इसको इस रूप में चलाएं। शायद अन्य राज्यों में इस तरह की चीजें नहीं है इस रूप में, इसलिए वे लोग इस बात पर फोकस नहीं कर रहे हैं इस बात पर, लेकिन मेरा अनुरोध होगा कि इसको राज्यों में भी इसको चलाया जाए और विधिवत लोकतांत्रिक तरीके से यह चलाया जाए। जैसे हम लोग आज भी जो आए हैं, तो हम लोगों ने अपनी कमेटी के साथ बैठक की है, हम लोगों ने वहाँ तय किया है कि नेशनल कमेटी में जाकर के, नेशनल काउंसिल में जाकर के हम लोग कौन कौन बात करेंगे, अगर स्टेट की बात करनी होगी तो ये सारी बातें हम लोग करके आए हैं 2-3 दिन पहले। तो इस तरह एक लगता है कि लोकतांत्रिक, और उसमें कहीं मुझे बाधा नहीं लगती है, और मुझे यह भी नहीं लगता है, मैं तो बार बार कहता हूँ, हमारे को कन्वेनर बैठे हुए हैं, हमारे मित्र रंजन जी बैठे हुए हैं, संजीव जी भी इस बात को जानते हैं, मैं तो बार बार कहता हूँ कि भाई मैं इतना लोड नहीं ले सकता हूँ, मेरी कैपेसिटी नहीं है, मुझे हटा दीजिए, लेकिन मुझे लोग नहीं हटाते हैं, इसलिए कि मैं आगे बढ़ करके सारे लोड के बावजूद मैं आगे बढ़ करके काम भी करता हूँ।
इसलिए मैं आवश्यकता हूँ स्टेट फोरम के लिए। तो अगर हम काम करते हैं तो हमारी आवश्यकता हो जाती है वहाँ पर, हमारा विकल्प नहीं हो पाता है। ठीक है, थैंक यू। गौतम दास से अनुरोध है कि इसको, इस सेशन को कंक्लूड कर दें। ये कंक्लूड तो नहीं हो पाएगा क्योंकि दो ऑब्जेक्टिव था। 5:30 बजे हमने शुरू किया, एक से एक डेढ़ घंटा पीछे जा रहे थे। लेकिन एक बात जो है कि सभी लोग अपनी बात को कहे, ये तो एक ऑब्जेक्टिव जरूर था ताकि सबकी सुझाव आप ले सके, एक जगह में एक कैनवास में सबको रख सके। इसलिए सबकी सुझाव जरूरी था, सब आप अपनी बात को रखें। अरे डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, इसलिए हमारी बात ही होना चाहिए, ये बात भी नहीं है। हम जैसे बोले वही सही है और बाकी जितना बोले वो सब गलत बोल दिया, ऐसे भी नहीं है और ऐसा मानते भी नहीं है। लेकिन सबकी बात भी बहुत महत्वपूर्ण है, एक निर्णय लेने की प्रक्रिया में सबकी भूमिका है, थोड़ा इनका थोड़ा उनका, बाकी इससे सही सही पूरा ही। तो अभी मेरे को लगता है जो तत्कालिक अभी की जो परिस्थिति में, कल एक मोटे तौर पर एक कागज में, एक चार्ट पेपर में एक स्ट्रक्चर क्या हम सजेस्ट कर रहे हैं वो एक हो, मतलब जो आज चर्चा किए हैं आप लोगों ने उसी की थोड़ा साथ एक फंक्शन की थोड़ा बात हो, कुछ कहेंगे तो वो जोड़ लिया जाएगा ताकि जो एंजेला जी का थोड़ा मदद मिल जाए। और दूसरा एक बात जो बिल्कुल नहीं हो पाया, मेरे को लगता है कि हम रात भर थोड़ा सोचे फिर बहस को ओपन करेंगे, फिर आपको 2 घंटा लगेगा। पर सबकी अपने अपने अनुभव है, सब रिच अनुभव के साथ निकल के आए हैं, सबके एक रीजनल आइडेंटिटी है, एक ऑर्गेनाइज आइडेंटिटी है और उसके साथ आप बात रखते हैं तो वो कटने का बात नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कुछ गलत है, सवाल ये है जे आरटी फोरम का नेचर क्या होगा, मूवमेंट होगा, नेटवर्क होगा, क्या फोरम है ना भाई, तो फोरम के कैरेक्टर्स क्या होगा, उस पर भी हमें आगे कभी चर्चा करना पड़ेगा। आज इन स्ट्रक्चर की बात करके हमें कल रखेंगे आप लोग के सामने और उस पर थोड़ा ऐड ऑन करेंगे, थोड़ा काटेंगे। मेरे को नहीं लगता इतना आसानी से चीज कुछ निकल आएगा, लेकिन फिर भी हम एक जगह में कॉन्सेंसस होकर पहुंच जाएंगे। अगर हम सब ये मान ले हम जो बोले तो वो हुआ नहीं तो फिर कहीं नहीं पहुँच पाएंगे। और जैसे कुछ लोगों की इच्छाएं मैं देख रहा हूँ, जिस तरह से ये ओपन फोरम है, डेमोक्रेसी है, इसलिए आप अपनी इच्छा रखने के लिए यही हमारा जगह है। हम लड़ेंगे झगड़ेंगे लेकिन फिर भी साथ रहेंगे, ये जो स्पिरिट है यही फोरम की स्पिरिट है, यही डेमोक्रेटिक स्पिरिट है। असहमति में सहमति और सहमति में असहमति, हमारा असहमति दिखाने की पूरी हक है और सहमति असहमति में भी सहमति करना पूरी हक है। हम मानते हैं ये बात, हम आपके बात पे सहमत नहीं है, लेकिन इतने लोग बोल रहे हैं आप सोच रहे हैं कुछ निकाले, ठीक है देखते हैं क्या होता है। ये जो जर्नी है ऐसे करते करते हम 10 साल आए, आज देश के सबसे बड़ा संगठन है जो फोरम था। आज मतलब कोविड के दरमियान सब लॉस हुआ, हमारा भी लॉस हुआ, हमारे लीडर का एक लीडर चले जाने से हमको ज़्यादा लॉस हुआ, हम उनके साथ उनके एक विजन था जो लेके चल रहा था। तो इन सब सवालों से घिरे हुए हैं, इससे निकलना होगा, हम ही निकलेंगे, बाहर से कोई आके नहीं निकालेगा, ये हम विश्वास करते हैं और वही ताकत ही हमारी ताकत है। इसलिए जैसे मूर्ति जी टोल्ड दैट इफ इज नॉट गोइंग टू डू ए रीजनल कन्वेनर और कलेक्टिव कन्वेनर साउथ इज नॉट गोइंग टू बी विद यू, ऐसा ठीक है, एग्री, रीजन जरूरी है, नॉर्थ ईस्ट का भी साउथ का भी, इंडियन नॉर्थ की, हिंदी बेल्ट की, सेंट्रल ईस्ट की, ट्राइबल की, तो बहुत सारे सवाल है, दिव्यांग की, डिसेबिलिटी की, वुमेन्स रिप्रेजेंटेशन की, दलितों की, कहाँ टीचर्स यूनियन की, तो हमको लगता है ये बिल्कुल है। हम इस सबको जियोग्राफिकल जो जियोकल्चरल आइडेंटिटी है उनके सब नाम को बनाए रखना और एजुकेशन को फोकस करके रखना, समय हो गया है हमको आगे बढ़ने की जरूरी है, एजुकेशन का फ्रेम बदल गया है, आरटी से आगे वाइडर एजुकेशन को बढ़ना चाहिए। इन सब चुनौती के साथ अभी है, जवाब नहीं है, जब बिना जवाब के उठते हैं तो जवाब निकलता है और जवाब लेके उठते हैं तो जवाब वहीं रुक जाता है। इन सब सबको जिंदाबाद, कल कितने बजे मिलेंगे? 10:30
क्यों हम लोग यहाँ है बोल के हमारे लिए होल्ड है, उनका भी खैर है, उनका भी बच्चे हैं, उनको भी खाना पकाना है, उनको भी तो